हेलो मिस मनीषा। मनीषा जी, मैंने आज आपके लिए बड़े प्यार से एक शायरी स्टेटस बनाया हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ मनीषा जी ये शायरी आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। आप वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं कि एक सच्चा दिल सबके पास होता है, फिर क्यों नहीं सब पे विश्वास होता है। कि एक सच्चा दिल सबके पास होता है, फिर क्यों नहीं सब पे विश्वास होता है। इंसान चाहे कितना भी आम हो, कि इंसान चाहे कितना भी आम हो, वो किसी न किसी के लिए ज़रूर खास होता है। कि वो किसी न किसी के लिए ज़रूर खास होता है।